राज्य में प्रबल खरा एवं गुळुगुळी लोकंकु हंतसंत कर साराणी किंतु वर्तमान एक आश्वस्तिकर खबर सामना को आसी वर्षा घड़घड़ी पर सतर्क सूचना पाणीपाग विभाग पक्षर जारी करा जायछि। आगामी 2 ରୁ 3 घंटे प्रबल वर्षा संभावना रही एने 7 जिला को रेड वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग। कुआपथर माड़ सह प्रबल वर्षार संभावना रही सूचना अनुजाई बिजुली घड़घड़ी सहित कालबैशाखी वर्षा आशंका रही घंटा को 60 ରୁ 70 किमी बेगर पवन बहीपे। कोरापुट, कटक, खोर्धा, नयागढ़, जयपुर, बालेश्वर, गंजाम जिला को रेड वार्निंग एवं 18 जिला ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि। कालबैशाखी वर्षा नहीं सतर्क कला पाणीपाग विभाग। रिपोर्ट दशभुजाTV। एमिति नुआ नुआ न्यूज अपडेट पई आम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। हाँ, लाइक शेयर करिया पई जमा भूलिबेनी। नमस्कार।